दोस्तों आज मुझे मछलियों के पूल बनाने का ऑर्डर मिला, लेकिन ये ऑर्डर बहुत बड़ा, इसीलिए मैंने अपने दोस्त को बुला लिया। मेरा दोस्त और मैं मिलकर ये वाले पूल को बना देंगे। अगर ये वाला पूल अच्छा बन गया तो मुझे मालिक पूरा 1 करोड़ रुपया देगा। दोस्तों मेरे पास पूल बनाने का बहुत दूर दूर से ऑर्डर आता है। अगर आपको भी पूल बनवाना है तो कमेंट में बता देना। देखो अब हम इसमें पानी और मछली भी डाल देते हैं। दोस्तों देखो मेरा पूल तो बन के रेडी है।